नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, दुनिया में जहाँ भी है, हमेशा खुश रहें, सुखी रहें, संपन्न रहें। दोस्तों, ये उपाय जो मैं आपको बताने के लिए जा रही हूँ, कितनी भी पुरानी कैसी भी खांसी हो, तुरंत आपको बेहतर रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। खांसी बिल्कुल जड़ से चली जाएगी। कई बार ऐसी खांसी आती है कि आप कहीं पर मीटिंग में बैठे हैं, आपकी क्लास चालू है और आप बैठे हैं और खांसी ऐसी शुरू होती है कि पूरा का पूरा माहौल डिस्टर्ब हो जाता है और आप भी शर्म में पड़ जाते हैं। शरीर को भी बहुत तकलीफ होती है। कैसी भी खांसी हो, कितनी भी जूनी पुरानी हो, तुरंत जाएगी। आपको क्या करना है, जैसे आप 3 ग्लास पानी ले लें, एक पतीली में डालें और उसको गैस पर चढ़ा दें। आपने 3 ग्लास पानी लिया है, ध्यान रखें। आपको इतना पकाना है कि 1 ग्लास बचे लास्ट में। तो आप पानी चढ़ा दें और उस पानी में आपको अमरूद के 10 से 12 पत्ते बिल्कुल साफ करके धोकर स्वच्छ करें और उस पानी में डाल दें। बराबर। उसे पानी में डालने के बाद आप अदरक का छोटा सा टुकड़ा लें और उसका कद्दूकस करके पानी में डाल दें और आधी चम्मच हल्दी डाल दें। कुछ उसमें काली मिर्च के दाने डाल दें और इसको बराबर पकने दें। इतना पकने दें जिससे मैंने बताया कि 1 ग्लास रह जाए। उस समय उसमें गुड़ डाल दें, एक छोटा सा टुकड़ा। गुड़ को भी बराबर उसमें वो लिक्विड हो जाए तब तक उसको पकने दें। उसके बाद में आप उसको ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडा हो जाए उसको उतार लें। उसको ठंडा करके आप एक ग्लास में छान लें। छान करके आप उसके 2 डोज बना लें। 1 कप सुबह, 1 कप शाम, एक ही दिन में। दोस्तों, आप देखेंगे खांसी जड़ से चली जाएगी। कैसी भी खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, करके देखिए इस उपाय को। कोई ऐसी बात हो जो समझ में ना आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछिए अवश्य। जय श्री कृष्ण।